अरे सेट ने तो उसको ऊपर खरी गाड़ी लगा दी। ओ सेट पर इस आगे सभी गाड़ी को दाब दिया है इसने। ओ इसने तो गुड्डे को भी दाब दिया, गुड्डे को भी नहीं छोड़ा है। ओ देख लेते हैं गुड्डा मर गया लगता है। यहाँ पर गुड्डे को सही करता है, गुड्डा मर गया लगता है। ओ इसने तो जिराफ उठा कर गाड़ी टिका दी है और सेट ही हमारा पड़ गया है। सेट को वापस गाड़ी पर चढ़ाते हैं। सेट को चक्कर आ गया है। ओ इसने तो जिराफ के ऊपर होते हुए गाड़ी टपा दी है और बैग ले रहा है वापस। ओ ये सेट तो खतरनाक है भैया। गाड़ी को धीरे धीरे नीचे उतारते हैं वापस। ओ ये उतर गया है, अब सेट को नीचे उतारते हैं। चलो भाई सेट को नीचे उतारते हैं और गाड़ी के आगे खड़ा देते हैं इसको। सेट बोल रहा है क्यों तो छोटा है, छोटा ट्रैक्टर को लाएंगे। ओ ये ट्रैक्टर तो चढ़ गया। ओ इस पर चढ़ नहीं है भैया, ट्रैक्टर खतरनाक है। यहाँ से हम बैग लगाते हैं ट्रैक्टर को। यस पहले इस ट्रैक्टर को लगाते हैं, ये चलता है। यहाँ पे खड़ा कर देते हैं और पीछे से छोटे वाले ट्रैक्टर को लाते हैं। लाया। ओ ये ट्रैक्टर तो दौड़ता भी बहुत है। ओ ये ट्रैक्टर नहीं मानने वाला है भैया, इसको रीस आ गई है, उसको हम पीछे लेते हैं। ओ ये तो फंस गया ट्रैक्टर, क्या करेंगे। पीछे से ट्रैक्टर लाएंगे और इस ट्रैक्टर के इसने टक्कर लगा दी है। चलो भैया दो ट्रैक्टर एक साथ है, चलता जाओ चलता जाओ। ओ ये 3 ट्रैक्टर एक साथ चले गए, यहाँ से 3 ट्रैक्टर एक साथ चलेंगे। ओहो एक साथ चल रहे हैं, ये तो एक साथ चले गए। चलो भैया यहाँ से इस ट्रैक्टर ने यहाँ पर मोड़ देते हैं और यहाँ से। ओ ये खाली, ये तो ट्रैक्टर मूंदा ही पड़ गया। ओ इसको सुहा कर देते हैं। चलो भैया इसको बैक लगाते हैं और यहाँ से हम इस ट्रैक्टर को भी गिरा दिया है। ये ट्रैक्टर खाली हो गए हैं और अब एक ट्रैक्टर को एक एक करके इस पर ट्रॉली पर लोड करेंगे ट्रैक्टर और हम घर ले जाएंगे इन ट्रैक्टरों को सभी को। ओ ये तो नहीं आ रहा है, इसमें क्या करें, इसको ऐसे लगा देते हैं। नहीं भैया ऐसे नहीं लगाना, ऐसे। और इस ट्रैक्टर को हम यहाँ से यहाँ मेल देते हैं। ओ ये तो लोड हो गया है भैया। इस ट्रैक्टर को कहाँ रखें, इस ट्रैक्टर को हम पीछे से टोचन कर लेते हैं, ये पीछे पीछे चला जाएगा। इस ट्रैक्टर को हम टोचन करेंगे। ट्रॉली पे बिठा दिया है हमने और सेट बोल रहा है मैं ट्रॉली पर नहीं चलूँगा, सेट रूस गया है हमारा। वो धीरे धीरे कदमों के साथ आगे बढ़ते हुए ट्रैक्टर आगे से खींच रहा है। ओ ट्रैक्टर खींच गया है हमारा, ये आगे है हम घर की ओर। अब हम इसको उतारेंगे एक एक करके, फिर हम बसों को चलाएंगे। इतने सारे खिलौने देखो बच्चों, आगे बहुत सारे खिलौने हैं हमारे पास, हम एक एक करके चलाएंगे। ओ ये सेट टूट गया है। ओ सेट रूस गया है हमारा, सेट टूट गया है गाड़ी से। सेट बोल रहा है मैं नहीं चढ़ूँगा। सेट यहाँ से चलो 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 चलो। सेट बोल रहा है मैं इस गाड़ी पर चढ़ूँगा, इसको यहाँ पर बिठा देते हैं। सेट बोल रहा है मैं इस गाड़ी पर चढ़ूँगा, सेट को बिठा दिया है और हम सेट को यहाँ से लेकर ला रहे हैं और चली गई हमारी गाड़ी। ये फौजी वाली गाड़ी है, दौरे चढ़ जाती है। ओ यहाँ से सेट तो फिर कूद गया। सेट बोल रहा है मैं तो नहीं जाऊँगा, सेट को वापस हम चढ़ाते हैं ऊपर। सेट को चढ़ा दिया है। यह सेट बोल रहा है गाड़ी स्पीड में चलाओ भैया। ओ गाड़ी, अरे सेट ने तो उसको ऊपर खरी गाड़ी लगा दी। ओ सेट पर इस आगे सभी गाड़ी को दाब दिया है उसने। ओ सेट